हेलो दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है टेक निर्मल में। तो दोस्तों, आज का अपने थंबनेल और टाइटल देख ही लिया होगा। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं वीडियो रिंगटोन के बारे में। दोस्तों, आप सभी के मोबाइल में लगा होता है वॉइस रिंगटोन। तो दोस्तों, उसके लिए आपको अपना प्ले स्टोर ओपन करना है। यहाँ पर आपको सर्च करना है वीडियो रिंगटोन। यहाँ पर आप नीचे आएंगे, आपको ये वाली एप्लीकेशन मिलेगी, लव वीडियो रिंगटोन फॉर इनकमिंग। इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगे। आपको इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आता है, हम इसे लोड होने देंगे। आपको ये वाली एप्लीकेशन मिल जाएगी, आपको अलाउ कर लेना है। जैसा कि हम यहाँ से अलाउ कर ले रहे हैं, हमको नीचे अलाउ करना है। हम बैक आएंगे, हमको यहाँ से अलाउ कर लेना है। फिर हमको सेलेक्ट वीडियो पर क्लिक करना है, हमको काट करना है। ये देखिए दोस्तों, ये सारे वीडियो रिंगटोन आ गए हैं। तो हम इसमें से कोई सा भी चॉइस कर दिखा देते हैं। जैसा कि मैं ये कार वाला कर लेते हैं। ये प्लीज़ वेट 0, मतलब कि अभी डाउनलोडिंग होगी इसकी, तो हम इसे होने देते हैं, नहीं तो फिर वीडियो लंबा हो जाएगा। दोस्तों, हमारी लोडिंग फुल हो गई थी। तो दोस्तों, ये देखिए कुछ ऐसा इंटरव्यू आ रहा है, मतलब कि आपकी रिंगटोन जो हमने वीडियो रिंगटोन सेट करी थी वो कुछ ऐसी बनेगी। तो हमको अगर ये सेट करनी है तो हमको सेट अस अ रिंगटोन पर हम क्लिक करेंगे। आपको सारे कॉन्टैक्ट्स पर लगानी तो आप ऑल कॉन्टैक्ट्स कर सकते हो। हम ऑल कॉन्टैक्ट्स पर क्लिक करेंगे, आपकी वीडियो रिंगटोन सक्सेसफुली लग गई है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करिए।